कैंडल मार्च मंडला ब्लॉक में निकाला गया है। जो बच्चों की मौत हुई है राष्ट्रीय छिंदवाड़ा में सीरप है ना, खांसी की दवाई पी लेते हैं, ठीक है। 5 साल के बच्चों को खांसी की दवाई नहीं पिलाना बिना डॉक्टर के पर्ची, ठीक है। उसके लिए कैंडल मार्च निकाला जा रहा है मंडला कांग्रेस कमेटी ब्लॉक अध्यक्ष द्वारा।